मिस मार रहा है। देखिए क्या प्रॉब्लम है इसका। गाड़ी मिस मार रही है। ये काम कर रहा है? काम नहीं कर रहा है। नहीं कर रहा है। कर रहा है तो कर रहा है। ये काम कर रहा है। अब इसको चेक कर रहे हैं। ये भी काम कर रहा है। सेंसर खराब है सेंसर। क्या हो रहा है देखो तुम ब्लॉगर अभी इम्तियाज सर जी अभी चेक कर रहा है, गाड़ी मिस मार रहा है अभी। ठीक है यूट्यूबर को दिखा दीजिए, मेरे पास बड़ा यूट्यूबर है। एक तो वहाँ में भी है। क्या होता है इनके गाड़ी मिस मारता है रनिंग में। 3 नंबर में ना वाइब्रेशन होता है, चेक लाइट आता है, ये काम नहीं कर रहा है। क्या काम नहीं कर रहा? बाकी का देखो, बाकी का 1 नंबर से शुरू करो। ये मिस मार रहा है ये काम नहीं कर रहा है। इसको चेक करिए। हो गया।